भाई ऊपर वाले का करिश्मा देखो, एक छोटे से पक्षी में कम से कम मैंने 4-5 रंग दे रखे हैं। ठीक है, चोंच लाल है, गुद्दी काली सफ़ेद है, पंख ग्रे ग्रे कलर की है, टांग इसकी पीली है। इसने भाई देसी लैंग्वेज में आपा टटीरी भी बोल दिया करा। ठीक है, एक पक्षी में देखो मतलब कि ऊपर वाला कुछ भी कर सकता है। देख लो कितने रंग दे रखे एक छोटे से पक्षी के अंदर। मतलब कि यार ये भी एक करिश्मा ही कह दिया करे इसने भी, जो बात है ये तुम देख ही सको भाई। भाई ये एक करिश्मा ही है। देख बताओ कितने कितने रंग दे रखे एक छोटे से पक्षी में ऊपर वाले ने, ये आप देख ही सको भाई।